नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ एक पेडियाट्रिक सिरप, पेडियाट्रिक लिक्विड, जो कि खासकर छोटे बच्चों में उपयोगी सिरप है। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा न्यू पेंटिफाइलिन पेडी लिक्विड के बारे में। तो जो भी माता पिता जो अपने छोटे बच्चों की खांसी से परेशान है, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है बच्चे को, और कई प्रकार की में जो मेडिसिन हैं, दवाइयाँ हैं, सिरप हैं या आयुर्वेदिक नुस्खे हैं जो अपना चुके हैं, उसके बावजूद जो है खांसी नहीं बंद हो रही है, तो उन पेरेंट्स के लिए ये सिरप काफ़ी उपयोगी है। वो अपने बच्चों में इस सिरप को दे सकते हैं, जिससे कि क्या होगा कि जो खांसी जो आ रही है वो बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगी, और साथ ही जो कफ बन रहा है वो मल के रास्ते जो है आसानी से बाहर निकल जाएगा और बच्चा जो है स्वस्थ हो जाएगा। तो इस प्रकार की अगर दिक्कत हो रही है तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, खांसी के साथ साथ नाक बह रही है, कफ बहुत ज़्यादा बन रहा है, और जिसकी वजह से बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बच्चा बहुत ज़्यादा रो रहा है, तो उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल कराया जा सकता है। ये एस फार्मा का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और 60 ml का पैक रहता है और 52 रुपीज़ की MRP में आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। चाहे तो इसको आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। और कम्बिनेशन पर नज़र डालते हैं तो इसमें दिया गया है लिक्विड ऑफ सल्बूटामॉल, साथ ही कोलिन थियोफाइलिन और मेंथल। इन मेडिसिन्स का कम्बिनेशन इस सिरप के अंदर दिया गया है, और ये मेडिसिन जो है बच्चों में खांसी को तुरंत ही बंद कर देती हैं, और साथ ही जो कफ बन रहा है उसको बंद कर देता है। और कफ जो है बच्चे अक्सर क्या होता है कि खांसने में कफ बहुत ज़्यादा मुंह में आ जाता है, उल्टी हो जाती है, तो कफ बहुत ज़्यादा निकलता है। तो क्या होता है कि इस सिरप को पिलाने के बाद में कफ को जो है मल के रास्ते जो है आसानी से बाहर निकाल देता है और नया कफ नहीं बनता है, जिससे कि बच्चे को बहुत जल्दी आराम लगना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, यही था आज का हमारा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।